ये है दुनिया की सबसे वीरान मस्जिद जहां रात के वक्त अजान की आवाज आती है और दावा यहां तक किया जाता है कि अजान जिन्नात लगाते हैं। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं मस्जिद कौन से देश में है, फिर जानेंगे क्या यहाँ सच में जिन्नात अजान लगाते हैं। असल में यारो ये मस्जिद मौजूद सीरिया के अंदर है, जहाँ कभी गाँव हुआ करता था, लेकिन अब ये गाँव सीरिया की लगातार जंगों की वजह से पूरी तरह से तबाह हो चुका है और गाँव में सभी मौजूद घर नस्ल हो चुकी है सिवाय इस मस्जिद से। यहाँ पर कोई इंसान नहीं रहता, जिसकी वजह से ये इलाका कई सालों से पूरा वीरान पड़ा है। बहुत सारे लोकल लोग इस इलाके को सिटी ऑफ जिन्नत कहते हैं और बहुत सारे यूट्यूबर टिकटॉकर यहाँ वीडियो शूट करने के लिए आते हैं, जो हमें असली लगती है। हमें वीडियो में सारी ऐसे दिखाया जाता है जैसे असली होती है, लेकिन यहाँ पर जिन्नत अजान नहीं लगाते, यहाँ पर असल में लगाते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।